हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। हल्की हल्की ठंड स्टार्ट हो चुकी है। नवंबर का महीना लग गया है। छोटे बच्चों के लिए जैसे 5 साल तक के बच्चों के लिए या उससे बड़े बच्चों के लिए कैसे हम ठंड से बचाएं, क्योंकि बच्चों को आलस आता है जुराब पहनने में, चप्पल जूते पहनने में, कैप लगाने में, क्योंकि ठंडी हवा शुरू हो चुकी है। तो मैं जैसे बच्चों को, मेरा एक बेटा 12 मंथ्स का शर्ट लगा हुआ है, दिसंबर में उसका बर्थडे है, और मेरा एक बेटा 5 इयर्स का होने वाला है। तो मैं दोनों अंडर मेरे 5 इयर्स के बच्चे हैं। तो उनके लिए मैं कैसे होम रेमेडीज़ करती हूँ तो मैं वो बताऊँगी। ये मैंने काढ़े के लिए रेडी किया हुआ है कुछ सामान, जैसे एक है लौंग, अदरक और तुलसी, जो मैं कूटने वाले पे करूँगी। इसका रस निकालूँगी एक कपड़े में, उसके बाद रेडी करूँगी इसका काढ़ा, जो एक घर में, हर किसी घर में ये चीज़ें मिल जाती हैं, क्योंकि ये सबसे सही तरीका है बच्चों को बीमारियों से दूर रखने का, कफ से दूर रखने का, खांसी जुकाम, जिससे बच्चों की खड़ की आवाज़ आती है, जैसे खासतौर से बच्चे वो जो घुटनों के बल चलते हैं, अंडर 1 ईयर के, कुछ लेट जल्दी चलना शुरू करते हैं, कोई जल्दी चलना शुरू करता है, सबका अपना अपना तरीका है। तो मैंने ये कुछ तैयार किया है जो मैं अभी करके दिखाऊंगी। और ऐसे कई घर में घरेलू नुस्खे होते हैं जो हमारी दादी नानी सब बताती हैं, जो मैं पिछले 4-5 साल से कर रही हूँ, कोरोना से पहले से ही, जो मैं सक्षम के ऊपर अप्लाई किया हुआ है। तो मैं एक फर्स्ट ये है, सेकंड और थर्ड मैं अभी बताऊँगी। इसको मैंने कुछ इस तरह कूटना शुरू कर लिया है। इसका रस रेडी हो जाएगा। मैंने तुलसी के पत्तों को रेडी किया था। पहले पत्ते तोड़ के लेके आई थी गमले से, उसके बाद थोड़े पानी में भिगो के रखा, फिर रेडी किया है काढ़े के लिए। ऐसे मैंने कर लिया है, कपड़े लगा लिया है छोटी सी बाउल में। तो ये कूट के ये ऐसा रेडी हो गया है, जो मैं इसका रस निकालूंगी। फिर मेरे पास एक हनी है, पतंजलि का हनी है, तो मैं ये इसमें रस में ऐड करूँगी। मैंने ये इतना काढ़ा निकाल लिया है जो मैंने अभी का तुलसी अदरक लौंग का किया था। इसमें अभी हम कर सकते हैं, इसको हल्का सा गैस में गरम करके, जैसे मैंने गरम कर लिया है। दूसरा है, इसके बाद मैंने जो काढ़ा बनाया था वो गैस पे गरम करके शायद 1 चम्मच ऐड कर दिया कि बच्चों को कड़वा ना लगे। जो छाती में बच्चों की कफ बन रहेगा, बलगम बन रहेगा, वो इससे थोड़ा सा क्लियर हो जाता है, पॉटी के थ्रू या नोज़ फ्लो के थ्रू। ये सबसे सही है। मैंने ये आजमाया हुआ है बच्चे सक्षम के ऊपर, तो ये सबसे सही तरीका है। दूसरा तरीका है ये बादाम तेल, पतंजलि का है, सबसे सही ही है। इसे आप बच्चों को जब भी दूध पिए, चाहे छोटा बच्चा हो वो दूध पिए, तो आप आराम से इसको डाल सकते हो 4 बूंद। जो 6 से 1 साल के बच्चे होते हैं, 6 महीने से लेकर 12 महीने के बीच के जो बच्चे होते हैं, उनके 3 या 4 बूंद डाल सकते हो, या उससे ज़्यादा मत डालना, क्योंकि पेट में गर्मी हो जाती है। इतने सही रहते हैं। और थोड़े जो बच्चे बड़े होते हैं, 1 to 2 ईयर्स या 3 to 4 ईयर्स या 5 अबव, तो आप उनके 6 बूंद आराम से डाल सकते हो एक बार में। तीसरा है तरीका एक, अभी तक सबसे सही जो मुझे लगा, ये फेराडोल, जो मुझे अभी तक का अपना सेल्फ तरीका सबसे सही लगा, वो ये था फेराडोल, जो मैंने नाक के बराबर, यानी कि चुटकी भर जो होता है थोड़ा सा, क्योंकि इसकी स्मेल थोड़ी सी अजीब सी है, जो बच्चे एक बार में पसंद नहीं करते पीना। च्यवनप्राश ऐसा होता है, वैसे गाढ़ा होता है, ये उसी टाइप में होता है, पर थोड़ा कड़वा होता है, खा नहीं सकते हैं। रोटी में लगा के दे सकते हैं, या दूध में डाल सके, क्योंकि रोटी के साथ दोगे बच्चे खाने में थोड़ा आनाकानी करेंगे। तो आप इसको दूध में डाल सके रात के टाइम, चाहे अगर बच्चे गिलास में पी रहे हैं, उनको पता ना चले कि इसमें कुछ डाल रखा है, ये कर सकते हैं। और सबसे आखिरी है, ये हल्दी है, अमचूरी हल्दी है,
इसको मैं बच्चों को रेगुलरली अक्टूबर एंड से दिवाली के आसपास से मैंने स्टार्ट कर दिया था ये देना, हल्दी का दूध देना। सबसे बेस्ट तरीका है जो घर में सबके अवेलेबल, अगर ये नहीं जो हम सब्जी में डालते हैं हल्दी वो यूज़ कर सकते हैं, सबसे सही है ये हल्दी। नॉर्मल हर चीज़ में यूज होती है, चाहे चोट लगी हो तब। तो मैं दूध में दोनों को ही, जो मेरा 12 मंथ्स का 11 मंथ्स कंप्लीट होकर 12 मंथ्स में लगा है उसको ही मैं रेगुलर चुटकी भर दे रही हूँ। और ये है मेरा सक्षम 5 इयर्स का होने वाला है, उसको रेगुलर बेसिस पे एक दिन छोड़ के रेगुलर आप दे सकते हो। बाद में सब तरीके हैं, विक्स लगा सकते हैं, सब अपने अपने तरीके से करते हैं, पर मैं जो रेगुलर बेसिस पे करती हूँ वो यही है जो होम रेमेडीज़ है। आप मैं साथ में आप बच्चे जब सो रहे हों तो सरसों का तेल और अजवाइन डाल के आप यूज़ कर सकते हो, उनकी छाती पे, पीठ पे, गले पे आप लगा सके यूज़ कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो सबसे सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट करके बताना कि आप सब अपने अपने बच्चों के घर में क्या यूज़ करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट भी करिएगा साथ में। थैंक यू।